तो आप ये सामने का नज़ारा देख रहे हैं। अभी बारिश है, कैमरे को भी बचाना पड़ेगा। आगे पहाड़ है लेकिन वो दिख नहीं रहा है, बादलों के अंदर है, बादलों ने घेर लिया है। थोड़ा थोड़ा दिख रहा है लेकिन कैमरे में वो भी नहीं आ रहा। हाँ, पूरा पहाड़ बादलों के अंदर है। और आप देख सकते हो ये नीचे के लिए रास्ता, यहाँ से हम आए हुए हैं। और ये इधर पहाड़ देखिए, व्हाट अ व्यू। बड़ी गर्मी हो रही है। ये टी गार्डन तो नहीं है, पहले हो शायद, अभी तो मक्का है क्या है जो भी है वो लगा हुआ है। वाह, लेकिन व्यू, पीस, व्यू, शांति, वाह। और 1 घंटे लगातार बारिश होने के बाद अब सूर्यदेव भी बाहर आ गए हैं बादलों से। और सामने का नज़ारा एकदम मौसम, औसम से भी उस औसम। और इधर से हम अभी आ रहे हैं, आगे से उधर से, और अभी इधर नीचे की साइड जा रहे हैं। यहाँ पर मंदिर है, नाम क्या था मैं भूल गया, जहाँ से हम आ रहे हैं। मंदिर को थोड़ा टाइम हो गया, आधा 1 घंटा बारिश में दूसरी जगह खड़ा था। और यहाँ पर वाटर मिल, वो पानी से चलने वाली आटे की चक्की बहुत सारी हैं। अभी थोड़ा आगे थी एक ये है, अंदर से पानी आ रहा है, उधर से उन्होंने डाइवर्ट किया है वहाँ से इधर, और ये आ रहा है तो नीचे इधर भी पानी। पानी को व्यर्थ ना गवाएं जी, बिल्कुल। कोको देवी, वाइफ ऑफ भूपी राम, बीपीएल। ओ बीपीएल अच्छा कर रहे यार, बीपीएल का भी। ओहो, गाय भी हैं। तो अभी ऐसा भारत है तो गाय तो होंगी ही होंगी। और अब तो बारिश बिल्कुल बंद हो गई टोटल। ओह, वहाँ का व्यू, पहाड़ जिस पर बड़े बड़े पेड़, और ये खेत। क्या जगह है यार, क्या लोग हैं। प्रॉपर्टी बात होगी, पालमपुर में है, हिमाचल प्रदेश ग्रामीण बैंक।
सा घर हो तो कहाँ किसी की ज़रूरत। ऐसा व्यू जो पीछे है आपको नहीं दिख रहा होगा, फ़ोन की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। हा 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 हा, वाओ, अमेजिंग अमेजिंग, रियली अमेजिंग। घर और हम तो थे। यही कर रही है, थोड़ा आगे से व्यू। ये देखिए, छोटा व्यू